जहां एक तरफ हिमाचल प्रदेश के बैजनाथ मंदिर से श्रद्धालुओं के शिवलिंग पर जल चढ़ाने की तस्वीरें सामने आ रही हैं, तो वहीं दूसरी तरफ ऐसा लगता है जैसे मानो शिव रुष्ट ही हो गए हों। दरअसल हिमाचल के किन्नौर जिले के रीबा गांव से बाढ़ की एक वीडियो सामने आई है, जिसमें ये बाढ़ इतनी भयानक है कि अपने साथ सब कुछ बर्बाद करती हुई जा रही है। बाढ़ के पानी में बड़े बड़े पत्थर तक बह रहे हैं और लोग अपनी जान बचाते हुए इधर से उधर भाग रहे हैं। जरा देखिए ये खौफनाक मंजर। इस मंजर को देखकर जबान से सिर्फ एक ही शब्द निकलता है, त्राहिमाम। कथा सागर, डेस्क रिपोर्ट। हर अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें